Manish Kumar ji, ADJ Family Court, being transferred as Magistrate District Judge at Bhiwani. Honorable Mr. Neeru Kambod, Additional Chief Judicial Magistrate, to be transferred and promoted Additional District Judge at Nuh. Honorable Mr. Vishal, CGM BLSA, on promotion and transferred as ADJ at Nuh. Honorable Mr. Shifa Karan Singh, Chief Judicial Magistrate, Isar on promotion and transfer as Additional District Judge, Principal Judge, Family Court at Jain. These proceedings are meant to share honor some thoughts on meaningful judicial studies, appreciate career, share words of goodwill, best wishes, and express gratitude to these judicial officers on behalf of the members of the bar who desire to say something on the steadiness, integrity, hardworking, fairness of the judicial officers. It is due to the hardworking, diligence, adhering to the professional ethics and ability to work has gained the trust of the bar members who feel about judicial officers as one of their own. As the Secretary of the DBA Hisar, I speak for all the members of the District Bar Association Hisar when I say that our judicial officers are great thinkers and capable of understanding the finer points of law. While summing up, I refer the quote of the great philosopher Confucius: "The superior man is modest in his speech, but exceeds in his actions." As this is fairly applicable to our judicial officers. Today, as we bid them farewell from Hisar, please accept our best wishes and we pray to Almighty God to grant longevity, good health and happiness and an active and fulfilling next chapter. I, on behalf of District Bar Association Hisar, wish all the best to the Honorable Judicial Officer. May the Almighty God continue to bless them for the rest of their life. Now, before proceeding further, with the permission of the Honorable Session Judge and the President, on the 8/9/2014, Madam the Supreme Court was not available when we welcomed the newly appointed Judicial Officer. I request our office bearer president, please come and welcome Madam the Supreme Court with a plan. And
हिसाब में आपको बहुत अच्छा लग रहा है और जैसे ही बात की तारीफ सुनी थी वैसे ही सारे कॉपरेट कर रहे और कॉपरेट से हम सारे जस्टिस करेंगे। थैंक यू अभिषेक जी। सर मनीष कुमार जी एडीजेट फैमिली कोर्ट बीइंग ट्रांसफर्ड एज एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज एट भिवानी ऑनरेबल मैं नीलू कंबोज एडिशनल चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट तो बिल ट्रांसफर में प्रमोटेड एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज एट नो ऑनरेबल मिस्टर विशाल सीजीएम बीएलएस से ऑन प्रमोशन एंड ट्रांसफर एज एडिजेट एट नो ऑनरेबल मैम शिखा करण सिंह चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट हिसार ऑन प्रमोशन एंड ट्रांसफर एज एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज प्रिंसिपल जज फैमिली कोर्ट एट जे। These proceedings are meant to share honor some thoughts on meaningful judicial studies, appreciate career, share words of goodwill, best wishes, and express gratitude to these judicial officers on behalf of the members of the bar who desire to say something on the steadiness, integrated, hard-working fairness of the judicial officers. It is due to the hard-working diligence adhering to the professional ethics and ability to work has gained the trust of the bar members who feel about judicial officers as one of their own. As the Secretary of the DBA Hisar, I speak for all the members of the District Bar Association Hisar when I say that our judicial officers are great thinkers and capable of understanding the finer points of law. While summing up, I refer the quote of the great philosopher Confucius, the superior man is modest in his speech but exceeds in his actions. As this is fairly applicable to our judicial officers. Today, as we bid them farewell from Hisar, please accept our best wishes and we pray to Almighty God to grant longevity, good health and happiness and an active and fulfilling next chapter. I, on behalf of District Bar Association Hisar, wish all the best to the Honorable Judicial Officer. May the Almighty God continue to bless them for the rest of their life. Now, before proceeding further, with the permission of the Honorable Session Judge and the President, on the 8-9, Appendix 114, when the Supreme Court was not available, when we welcomed the newly appointed Judicial Officer, I request our office bearer president, please come and welcome them to speak for with a plan. Now I will invite Shri Abhishek Ganji to come on the podium and say something.
श्री अभिषेक गलती
टीवी आज दो कार्यक्रम नाइट प्रोडक्शन ऑफ द न्यूज रेडी फोर के तो शायद मौका मिला कम मिलेगा फिर भी सेशन आपसे मैं पूछा कि थोड़ा एक्सटेंड कर सकते हैं टाइम तो फिर उन्होंने कहा तो मैंने कहा कि भाई आज का ये जो कार्यक्रम है देवल में ये इसलिए भी जरूरी है बोलना क्योंकि मनीष जी चाहे मैडम हो ये सब हमेशा जल्दी की तरफ से हमेशा इनिशिएटिव ये लेते तो इसलिए इनका जरूरी था कि इनके लिए भी कुछ इंग्लिश हो जाते तो मनीष जी को अगर हम दिखाई करें तो मैं तीन चार शब्द बोलूंगा कि मेडिकल मैजिस्ट्रेट एंड मैजिस्ट्रेट और एनालिटिकल एक्शन ओरिएंटेड शिखा मैडम के लिए सिंसियर स्पोर्टिव इंजीनियरिंग हेल्पलेस एंड टेस्टी और न्यू मैडम के लिए नोबल एंड नोटेबल इफेक्टिव एनर्जेटिक महकी और विशाल जी के लिए शायद बहुत से हमने से नहीं जानते लेकिन विशाल जी भी एक अच्छे पोएट और राइटर भी है तो इन सब के लिए छोटा सा गीत मैं आपके सामने पेश करूंगा आपके खातिर उसमें भी थोड़ा प्लीज आप ध्यान दीजिएगा अभी अलविदा मत कहो तो
लाए हैं जो कि मेरे बहुत करीब है कि ये
And it's
much. Now I will invite Mr. Sarbvir Soni ji from Samaji Panch, Jati Samaji Sadan, Sabko Mera. Aaj kuch judicial officers yahan se ja rahe hain, kuch naye aayenge. सरकार ने हमेशा जुडिशियल ऑफिसर्स को अपनी सराह पर बैठाया और कई बार कुछ ऐसे अनएक्सपेक्टेड ऑर्डर्स आ जाते हैं, बाद दिन के कोई शिकवा का इलाज नहीं रहता, कोई बेल होती है, कोई लगता है हाँ हो जाएगी, पर कुछ काम रहता है कि वो डिस्कस कर दी जाती है। इसी बिना पर आपसे दो लाइने हमारे जुडिशियल प्रोफेसर के लिए सरकार की तरफ से। हर एक गम तुम्हारा सहेगे खुशी से, करेंगे नसीबा कभी भी किसी से, हर एक गम खुशी मुझ पे होती अगर तुम ना। इतने अच्छे व्यवहार के कारण लोग इनको याद करेंगे।
कई बार गांव में देखा कि बोर्ड के साथ लड़ाई हो जाती है।
हुआ फिर आपके पतंग हो गए मन तो घूम करना है गोबर के काम करना है पर मेरे यहाँ एक बार एक कोशिश है कि मैं 30 साल की मुकाबल होगी सदस्यों की उम्र मैंने एनरोल कर दिया और बहुत लोग ऐसे थे कि वो आए वकाल उतने तेज भी हो गए चले भी गए हैं भी तो बेच भी थी वो ऐसे भी सभी हो वो अलग बात थी मैं तो हमारे गुरु मुस्लिम सराय की रिस्पेक्ट मेरा फर्ज है काम करने का संधो रास्ते पहले 3 साल की प्रैक्टिस मस्त थी और संधो रास्ते बाद में वो स्क्रैच कर दी वैसे हमारे उन्हें दृष्टि साथे सुप्रीम कोर्ट से जब एक काम दिए थे उनसे हम डिस्कस भी हुआ था उन्होंने कहा कि यार ये कौन सी थी क्योंकि काम जो करता है एक जो 3 साल तक जो यहाँ प्रैक्टिस करता था वो 5 साल के बाद में करीब नियर और 5 साल लग जाते थे उसको 2 साल और वो दूसरी डॉक्टर बन जाएगी मिस्टेक क्योंकि उसका कुछ तय यहाँ गुजराना जरूरी था उसके अंदर क्या था कि आप किसी भी बड़े रसियाए को फर्क है फर्स्ट जनरेशन का और आपके सही जनरेशन प्रोफेशनल हो जो यहाँ 3 साल तक वकालत करके और फिर वहाँ बेंच पर बैठे थे उसका काम का उसके जो बात सेंसिबिलिटी की कह रहे थे उसका इमोशंस का रियलिटी जान रहे थे अब हम देखते हैं कि आप भी देख रहे हैं अपने बच्चे भी हैं और भी 16 साल की एज के अंदर प्रश्न करते ही ये उसके बाद ही वो शुरू हुआ था लो माइग्रेशन हो गया वन साइड वहीं 5 साल तक वो एकेडमी वगैरह में जाकर सीधा वापस था उस 16 साल की उम्र में तैयारी क्यों आ गया ना समाज के बाद में हो गया ना किसी का दर्द जाना है ना बोल देना उसका दर्द क्या होता है यहाँ जब सीट के ऊपर बैठता है जो घर के अंदर उसकी एनवायरमेंट है किसी काम के प्रति उनकी जो धारणा थी परिवार की वो ही धारणा वहाँ पर करते हैं कि वो बीच में समाज की धारणा नहीं आती 7-8 साल लग जाते हैं उस धारणा को बदलने के लिए इतने बहुत ज़्यादा अन्याय हो गया था ये तो थी एक जरूरी बात उस 30 साल के दौरान हमने ये देखा है बहुत अच्छे अच्छे हमारे सीनियर थे और बहुत अच्छे अच्छे लर्नर हमारे ऑफिसर आए जो कि आपकी साफ छोड़ के गए ये जरूरी नहीं कि कोई हाईकोर्ट का जज पहुंचे या सेशन जज पहुंचे वो मजिस्ट्रेट भी अच्छे आए हैं एडीजेसी भी अच्छे आए हैं सेशन जज भी अच्छे आए हैं परंतु बाहर की तरफ से जो ताड़ी बजती है ना उसकी लय बढ़ाती है कि किस दर साहब का कितना ही अनुभव कितनी ये सकते होती है केवल ये गैदरिंग ये इस चीज की नहीं हुई कि हमने चाय पी लिया मिठाई खा ली केवल ये भी है मेरे जो नए मिस्टर सर है उनको मेरी ये इंतजार भी है कि वो इस ताड़ी को बनाए रखने के लिए ये 3 साल लाभ के लिए और उसमें बहुत कुछ अनुभव आएगी प्रॉब्लम भी आएगी समाधान भी इससे होगा ये नहीं कि नाम मारे पेशेंट को एक सब में सीख के आता क्योंकि 85% जो वकीलों का इंटरेक्शन है वो जो नए वकील है वो लोअर कोर्ट के अंदर होता है और एडीजे के अंदर वो 20% जो वकील है जो मैच्योर वकील है इसलिए वो एडीजे कोर्ट के अंदर आते हैं जो एडीजे होते हैं उनका भी एक अफसर होता है वहाँ प्रणालीशन में उत्तर पड़ता है तो है वो लोअर कोर्ट में होता है इसलिए लोअर कोर्ट के अंदर पेशेंस बहुत जरूरी होता है और उस सबसे अच्छा पेट पाल नहीं होता और पेट पाल कड़वा भी लगेगा परंतु सामने से जितना भी बना जाएगा ये नहीं एक्सपेक्ट होते कि क्योंकि आपने यहाँ की कल्चर अलग होगी मुंह की कल्चर अलग होगी वनपति कल्चर अलग होगी हमारी कल्चर अलग होगी तो मेरी सर ये है कि यहाँ पर कि इस चीज को बनाए रखिए अगर कोई कमी है तो वकील साहब दोनों साथ में इंटरेक्ट कीजिए उसे इरिटेट मत होइए आप होते इंटेलिजेंट कितने हो
सच के लिए बदर एक जेंटल ऑनली काफी ज्यादा इंटेलिजेंसी होगी तो आपका वन वन में माइंड चल जाएगा बताने के लिए दोनों तरफ से होते काफी लेकर ये आपकी मन आदि के साथ ही देखो सुना
खुदा आपको बचाए रखे इन तीन बलाओं से। हाकिम से, वकीलों से और हसीना उसकी नजर से। हकीमों से, वकीलों से और हसीना की निगाहों से। यहाँ वकीलों का मतलब लिटिगेशन से। घर में भी है ना, इसलिए इसको जो है मैनेज करना आता है। अपनी बात तो वही अच्छा चला सकता है। घर में भी ऐसे ही चला आदर के रखता है ना। तो मैं इनके ट्रांसफर पे बहुत बहुत बधाई देते हैं। ये हमेशा जहाँ भी जाए कुछ जो अभी साहब ने कहा कि भी पोस्टिंग से मायूस है, उस पे इमाम इकबाल का एक मैं मुंह याद आई, नहीं तेरा नशे मन कसरे सुल्तानी के गुम्बद पर मुजाही है पसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। एक बार फिर वली सरदार को है थोड़ा सर वली सर प्लीज कुछ ये मुझे बार बार बुलाने से बाहर नहीं आ रहे तो आपको वापस भी नहीं बुलाएंगे। गलतियों से जुदा तू भी नहीं मैं भी नहीं, गलतियों से जुदा तू भी नहीं मैं भी नहीं, दोनों इंसान हैं खुदा तू भी नहीं मैं भी नहीं। मैं तुझे और तू मुझे एक दूसरे पे इल्जाम देते, एक दूसरे पे इल्जाम देते हैं, गलतियों से जुदा तू भी नहीं। मैं तुझे और तू मुझे एक दूसरे पे इल्जाम देते हैं, अपने अंदर झांकता तू भी नहीं मैं भी नहीं। और गलत फहमियों ने कर दी पैदा दूरियां दरमियां, गलत फहमियों ने कर दी पैदा दूरियां दरमियां, आदमी बुरा तू भी नहीं मैं भी नहीं। एक बार फिर से पूरी बार की तरफ से न्यूली अपॉइंटेड जुडिशियल ऑफिसर्स का बार में स्वागत करता हूं, और जो ट्रांसफर हो रहा है जुडिशियल ऑफिसर्स है उनके उज्ज्वल भविष्य की कामना करता हूँ। इसी के साथ आप सभी का बहुत